हाउ टू कुक स्पेशल चिकन कढ़ाई क्रीमी रेस्टोरेंट स्टाइल डिलीशियस एंड टेस्टी असलाकुम जहूर तारीख़ हाजिर है मैं जनाब आज एक और मुर्ख की शामद आई आज हम पकाएंगे एक खास किस्म की मुर्ग़ कढ़ाई क्रीमी ये खास मुर्ग़ कढ़ाई खास लोगों के लिए खास दोस्तों के लिए और वो ख़ास लोग जो आपके दिल के करीब हैं मुर्ख के छोटे छोटे पीस करवाने हैं या आप खुद कर लें दोस्तों आपसे गुजारिश इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और देखने के बाद अगर पसंद आ जाए जो कि उम्मीद है आपको अच्छी लगेगी तो ज़रूर लाइक को क्लिक कर दें और शेयर भी कर लें अपने दोस्तों में अपने जाने वालों में वो दोस्त जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि नीचे दिए गए सुर्ख रंग के सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर दें नीचे दिए गए बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की आपको बरवक इतला हो जाए मुर्गी का गोश्त एक किलो एक सौ तीस ग्राम मुर्ग के गोश्त को धो लें इसी तस्ले में भिगा रहने दें और इसमें दो खाने के चमचे सिरका शामिल कर दें नमक एक चाय का चमचा ये भी शामिल कर दें तकरीबन पंद्रह मिनट तक इसे इसी पानी में भिगा रहने दें ताकि गोश्त की महक या खुशबू जो है वो ख़त्म हो जाए नमक और सरके के पानी को गिरा दें और साफ पानी से अच्छी तरह से धो लें चलें सबसे पहले अजा तरकीबी नोट कर लें और उसके बाद इस डिश को पकाने का एहतमाम करते हैं तमाम लवाजमात तैयार हैं और फ़ौरी दस्तरत के लिए नज़रों के सामने हैं अच्छा और ऐकेदार खाना पकाना एक आर्ट है जिसमें इंसान के हवा से खमसा का भरपूर इस्तेमाल नज़र आता है यानी आँख नाक कान छूना चखना ये बहुत ही अहमियत के हामिल हैं इसके अलावा टाइम मैनेजमेंट यानी वक्त और दौरानियाँ कितनी देर में क्या चीज़ पकती है ये सारी चीजें आपको जहन में रखनी होती हैं पकाना शुरू करते हैं कढ़ाई या किसी खुले मुंह के गहरे बर्तन को चूल्हे पर चढ़ा लें आँच को दरम्याना कर लें खाना पकाने का तेल निफ्स कप बर्तन में उंडेल लें और उसे गर्म कर लें इस असला में अदरक और लहसन को कुचल लें कुचले हुए अदरक और लहसुन को एक खाने का चमचा तकरीबन इसको खोलते हुए तेल में डाल दें और जैसे ही लहसन और अदरक के भुनने की खुशबू आने लगे इसमें गोश्त को शामिल कर दें गोश्त को जैसे ही गर्म तेल में डालेंगे तो उसका दर्जा हर कम हो जाएगा लिहाजा आँच को थोड़ा तेज़ कर दें और इसको उस वक्त तक फ्राई कर लें कि बोटियों की रंगत सफ़ेदी ही मायल हो जाए लाल मिर्च पिसी हुई एक चाय का चमचा हल्दी पिसी हुई एक चाय का चमचा खुश धनिया कुटा हुआ एक खाने का चमचा गरम मसाला पिसा हुआ एक चाय का चमचा साबुत धनिया एक चाय का चमचा ज़ीरा एक चाय का चमचा अच्छी तरह से मिक्स कर लें और उसको चलाते भी रहें उस वक्त तक भून लें कि मसालों की खुशबू आने लगी मसाले भुन चुके हैं पानी नृत्य गिलास शामिल कर दें ढक दें और तकरीबन पंद्रह मिनट तक इसे दरमियानी आँच पर पकाएंगे गोश्त ने अपना पानी भी छोड़ दिया है ये देखें आप ज़रा तो गौर से देखें अभी गोश्त तो मुकम्मल गला नहीं है दही एक कप फेंट लें और इसमें शामिल कर दें टमाटर का पेस्ट तकरीबन निफ़ कप इसमें शामिल कर दें का सा स्कोर भून लें सेकंडों के लिए आंच को दरम्याना कर दें और ढक दें तकरीबन पांच से सात मिनट तक पका दें दही और टमाटर ने पानी छोड़ दिया है और टमाटर गल भी गए हैं एहतियात के साथ मिक्स कर लें ताकि बोटियाँ टूटे ना और अब ये वो मरला है जहाँ आपने अपनी कढ़ाई में जायका लाना है और इसको मज़ेदार बनाना है यानी इस पानी को खुश करना है और हमने इसे मुसलसल चलाते रहना है लेकिन एहतियात के साथ कि कोई बोटी टूटे ना थोड़ा सा पकाने के बाद आँच को थोड़ा सा तेज कर दें तो आप देख सकते हैं कि पानी खुश्क हो गया है और मसाले से तेल भी अलग होने लगा है और अब इस बाहर पे शामिल करना है मिल्क क्रीम निर्स कप बहुत एहतियात के साथ मिक्स करते रहें चलाते रहें लेकिन ठहरें अभी थोड़ा सा तीखापन भी तो लाना है ताकि जो खाए तो हमेशा याद रखे बिल्कुल इसमें काली मिर्च पीसी हुई एक चाय का चमचा शामिल कर दें आप देख सकते हैं हर बोटी पर भुने हुए मसालों की और क्रीम की तह चिपक गई है और यह इसके जायके को दोबारा कर देती है थोड़ी सी हरे धनिया की खुशबूदार पत्तियाँ और दो हरी मिर्चें काट के इसमें शामिल कर दें एक हरी मिर्च इसमें शामिल कर दें और चंद सेकंडों के लिए इसे ढककर रख दें डिश आउट कर दें बहुत शानदार किस्म की खुशबू फैल गई है सर्विंग डिश में थोड़ा सा आयल भी उंडेल लें हरे धनिया की पत्तियां और हरी मिर्च साथ में नींबू काट के इसे सजावट कर दें तंदूरी नान या अगवानी नान के साथ तनावल फरमाएं मत भूलें नीचे कमेंट्स में आपने इस वीडियो से मुतल ज़रूर कुछ लिखना है हमें बताना है कि कैसी लगी इसके साथ ही जहूर तारीख़ और इसके साथियों को इजाज़त दें अल्लाह हाफिज़